और गाइज यहाँ पर जो बाइक है उसका एक टायर आ गया है। बंद कर लो एक बार बंद कर। और भाई जो दूसरा हिस्सा है वो यहाँ पर पड़ा हुआ है। आगे वाला जो हिस्सा है ना वो एक ही बार में पूरा निकल करके आ गया है। यहाँ पर जो मिट्टी है वो भी खोद दिया ट्रैक्टर्स ने। और भाई साहब देखो यार, ताकत आपने देखी, सिर्फ 5 से 10 सेकंड्स के अंदर ही 2 टुकड़े हो गए। तो यहाँ पर देख सकते हो आप आगे वाला हिस्सा, इसमें शॉकर्स वगैरह है। और यहाँ पर जो ऑयल है वो भी आप देखिए नीचे गिरता जा रहा है, जो कि होता है इसके शॉक एब्जॉर्बर जो होता है, जो कि स्प्रिंग यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसके अंदर होता है। तो भाई यहाँ पर एक बार फिर से हमने इस बाइक को लगा दिया है ट्रैक्टर के अंदर बिना अगले टायर के। अगला टायर जो है वहां पर पड़ा हुआ है दूर। तो अब जो है एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं ट्रैक्टर्स को और चलाते हैं। तो गाइज फाइनली आप देख सकते हो कि बाइक की क्या हालत हो गई है यार। चारों तरफ इसके जो पीसेस हैं वो पड़े हुए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना भाई इस बाइक के लिए कम से कम।